हेलो दोस्तों, आज न्यू एक ट्रक को ऑपरेटिंग करके दिखाएंगे। चलो शुरू करते हैं। देखो दोस्तों, पावर ट्रक। वाओ, ये तो काफ़ी लोड है रे। चलो शुरू करते हैं सभी गाड़ी का। चलो अब शुरू करते हैं ऑफ रोडिंग करने के लिए। शुरू हो गया ऑफ रोडिंग। चलो चलो, काफ़ी ज़्यादा तैयार हो चुका है। वंडरफुल। ये देखो, रास्ता काफी नदी के पार से। ओ, ये तो काफी स्पीड से जा रहा है वाटर। वाह, वंडरफुल। ओह, नदी के पार से जा रहा। वाह, आ गया ऑफ रोडिंग। चलो, पावर टैंक ये काफी छोटा है। ये देखो, नदी के पार से चल गया।